हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ नॉइज़ प्लेयर का जो ब्लूटूथ नेक बैंड है। इसमें अगर आपको साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि अगर आप सॉन्ग सुन रहे हो या फिर इंस्टाग्राम या फिर व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हो, उस पर स्टोरी सुन रहे हो किसी की, उसमें स्टोरी पे तो आपको लो साउंड आ रही है, जबकि आपकी साउंड अगर इस तरह फुल भी है फिर भी अगर लो साउंड आ रही है, तो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि अगर आप कॉल पे हो तो प्रॉपर साउंड आ रही है, बट सॉन्ग सुन रहे हो तो उस पर साउंड बहुत कम आ रही है, तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ। पहले आप चले जाओ ब्लूटूथ सेटिंग पे। फिर ये जो पेयर्ड है, ये जो आपका ब्लूटूथ पेयर्ड है, पहले आप इसे अनपेयर कर लो। ठीक है, ये देखो अनपेयर हो गया। अनपेयर होने के बाद आप फिर से इसे पेयर करो, बट पेयर इस बारी ऐसा करना है, ये जैसे पेयर करो, देखो यहाँ पे पूछ रहा है ना, करंट डिवाइस सपोर्ट है इसे। यहाँ पे आप सेटिंग में जाओ, यहाँ पे इसे ओके कर दो। ठीक है, ये हो जाएगा। ये आपका अब हो गया। अब आप अगर कुछ भी सुनोगे तो आपको वो साउंड बढ़ जाएगा ऑटोमेटिक। ठीक है, थैंक यू। अगर इसके बाद भी कोई दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट पे बताओ। थैंक यू।